मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो आज सारी रात खुक करता रहा है ये मेरा गोचा। अब इसको लेकर के जाऊंगा हॉस्पिटल कुत्तों के। अब वहाँ पे इसको दिखाऊंगा। इसको साल में हालांकि एक बार कैनल कफ नाम की एक बीमारी होती है, जो करके खांसते हैं ना कुत्ते, तो वो ठीक है। हो जाती है। मतलब मोस्टली कुत्तों को हो जाती है, तो इसको भी है। तो वो एक दो दिन खांसते हैं, तो उसके बाद ये बढ़ती रहती है बढ़ती रहती है। इसका ट्रीटमेंट यही है कि फर्स्ट जल्दी से जल्दी इसको वो इंजेक्शन लगवा करके गोलियाँ खिला दो, फिर उसके बाद ये ठीक हो जाती है। तो ऐसी दिक्कत है। अच्छा। तो इसके लिए इसे क्या लेकर के जाऊँगा, अब मैं खुद ही चला जाता हूँ डॉक्टर के पास। वो प्रिस्क्रिप्शन बना के दे देगा और फिर लेके आ जाऊँगा गोली इसकी। ठीक है, बाकी आपको दिखाता हूँ कुत्तों का हॉस्पिटल हमारे यहाँ पे कैसा है। जा रहा हूँ तो दवाई लेने। ठीक है ऊँची। वही है हमारा यहाँ का ऑफ। ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल है यहाँ का। क्या हो गया इसको, क्या हो गया इसको? पता ना भाई, मैं नहाने गया, मैं नहा के आया वापस, तो किसी ने काट लिया यार, कीड़े ने काट लिया? हाँ। कहाँ पे? भरी। अच्छा, कहाँ पे? नहीं वैसे कहाँ पे काटा? पता नहीं काटा ही, पूरा सूज गया जबड़ा। अच्छा, ये जबड़ा सूज गया इसका। ठीक हो जाएगा। खोलो। भाई ये क्या है? क्या इसको? हाँ? क्या हो गया इसको? हाँ? खुजली। दवाई तो मैं ले आया हूँ, तो मैं आपको, हाँ दवाई ले आया इसकी। तो मैं आपको दिखाता हूँ इन्होंने कौन सी दवाई दी है डॉक्टर ने। ये है प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर का। एक ये दवाई दी है 5, एक ये दवाई है। जानवर का मुंह कितना तगड़ा होता है। मतलब बहुत लोग आए हुए थे, वो ये बोल रहे थे कि भाई ऑफिस जाना था, 1 घंटा लेट जाऊंगा, क्लास जानी थी 1 घंटा लेट जाऊंगा, लेकिन इसको दिखा करके जाऊंगा। मैं भाई यार ठीक है यार, मतलब इतनी ज़्यादा ममता हो जाती है कोई घर में जानवर हो तो। सो गाइस, आज एक इवेंट भी है मेरा, तो निकलता हूँ उसके लिए। वैसे ऑलरेडी लेट हो चुका हूँ। जैकी को हॉस्पिटल दिखा के लाना था और टाइमिंग का पता नहीं था। पहले 2:30 बजे की टाइमिंग